नमस्कार दोस्तों। वेलकम बैक टू मोहित यादव यूट्यूब चैनल। आज है 19 अक्टूबर। शुरू करते हैं करंट अफेयर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को और वीडियो को लास्ट तक देखें। बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं जो कि आपके आगामी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। ये रहा पहला सवाल। महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना जम्मू एंड कश्मीर के किस जिले में शुरू की गई है? तो इसका आंसर है राजौरी। राजौरी जिले में इसको शुरुआत की गई है। केंद्र सरकार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत यह जागरूकता अभियान शुरू किया गया है। ऐसी महिलाओं को सशक्त बनाना है जो जिले के दूर दराज के क्षेत्र में हैं। जिले के दूर दराज पहाड़ी क्षेत्र में महिला सशक्तिकरण अभियान को आयोजित करना और उसके बढ़ावे के लिए इस योजना का शुभारंभ वहाँ किया गया है, राजौरी डिस्ट्रिक्ट में। दूसरा सवाल। असम का ऑनलाइन परिचय करने वाला पहला जिला कौन सा बन गया है? तो इसका आंसर है हैलाकांडी। ये पहला ज़िला है असम का जिन्होंने ऑनलाइन पर्चेज स्टार्ट किया है। वहाँ के सरकारी गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो हैं वो छुट्टी भी ऑनलाइन एप्लीकेशन फाइल करके लेंगे। पेपर वाली एप्लीकेशन वहाँ एक्सेप्ट नहीं होगी। ज़्यादातर क्या मोस्टली काम वहाँ पर ऑनलाइन कर दिया गया है। तो ये पहला ज़िला है हैलाकांडी असम का। किस बैंक ने क्रेडिट कार्ड सुविधाओं धारकों के लिए संपर्क रहित मोबाइल भुगतान सुविधा शुरू की है? तो इसका आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एसबीआई कार्ड ने मोबाइल फ़ोन का उपयोग करके तेज सुविधाजनक और अधिक सुरक्षित कार्ड भुगतानों के लिए होस्ट कार्ड एमुलेशन इस तकनीक पर आधारित एसबीआई कार्ड में यह सुविधा शुरू की है। और इसका उद्देश्य यह है कि तेज़ गति से भुगतान करना या फिर ये कहें कि ऑनलाइन भुगतान को बढ़ावा देना। चौथा सवाल। भारत इनोवेशन इंडेक्स 2019 में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? तो इसका आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक को पहला स्थान मिला है। नीति आयोग द्वारा इसको जारी किया गया है और नीति आयोग के जो सीईओ ये हैं अमिताभ कांत और जो वाइस चेयरमैन हैं वो है राजीव कुमार। इन्होंने ही इस भारत इनोवेशन इंडेक्स 2019 को जारी किया है। दूसरे पर तमिलनाडु रहा है और 7वें नंबर पर ये अपना उत्तर प्रदेश रहा है। पांचवा सवाल। ग्राहकों की सेवा के लिए पहला रोबोटिक रेस्टोरेंट कहाँ खोला गया है? तो इसका आंसर है ओडिशा। उड़ीसा के भुवनेश्वर में यह रेस्टोरेंट खोला गया है। यहाँ 2 स्वदेशी रूप से विकसित रोबोट ग्राहकों की सेवा करेंगे। रोबोट का नाम जो रखा गया है वो रखा गया है चंपा और चमेली। ये ओडिशा राज्य के भुवनेश्वर में खोला गया है। छठा सवाल। किसने OASIS सिस्टम लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है भारतीय सेना ने। अपने आधिकारिक रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करने के लिए इसको शुरू किया गया है। इसका जो उद्देश्य है कि सेना के रिकॉर्ड को डिजिटल रूप में रखने के लिए सिस्टम को लॉन्च किया गया है। ये ऑफर्स ऑटोमेटेड स्ट्रक्चर इंफॉर्मेशन सिस्टम है। इसकी जो फुल फॉर्म है ऑफर्स ऑटोमेटेड स्ट्रक्चर इंफॉर्मेशन सिस्टम, इसकी फुल फॉर्म है। ये भारतीय सेना ने लॉन्च किया है। सातवां सवाल। बीसीसीआई का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? किसे चुना जाएगा? ये है सौरव गांगुली। भारत के पूर्व कप्तान और खिलाड़ी हैं, क्रिकेट खिलाड़ी। इनको बीसीसीआई का नया अध्यक्ष चुना गया है। और जो क्रिकेट टीम है पुरुषों की, ये रवि शास्त्री उसके हेड कोच हैं। विक्रम राठौर जो हैं वो बल्लेबाजी कोच हैं। और राहुल द्रविड़ जो हैं वो भारत के पूर्व खिलाड़ी हैं और अंडर 19 के जो खिलाड़ी हैं उनको ट्रेनिंग और कोचिंग देते हैं। आठवां सवाल। एक्स एस्ट्रन ब्रेज 5 किन 2 देशों की संयुक्त अभ्यास है? तो इसका आंसर है भारत और ओमान। ये भारत और ओमान की संयुक्त सैन्य अभ्यास है। ज़्यादातर परीक्षाओं में एक ना एक संयुक्त सैन्य अभ्यास पूछ लिया जाता है।
तो ये एक्स एक्सटर्नल ब्रिज 5 भारत और ओमान का संयुक्त अभ्यास है। 9th क्वेश्चन, हाल ही में किस पर डाक टिकट जारी किया गया है? तो ये जारी किया गया है राष्ट्रीय पोषण संस्थान के ऊपर ये जारी किया गया है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन है, ये हैदराबाद स्थित है, इन्होंने जारी किया गया है और स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने इसको जारी किया है। यह भारतीय डाक की माई स्टैम्प स्कीम के तहत जारी किया गया है। इसका आंसर है राष्ट्रीय पोषण संस्थान। 10वां क्वेश्चन, दूसरा इंडो फ्रेंच नॉलेज समिट कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये आयोजित हुआ है फ्रांस में। फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं वो इमैनुअल मैक्रोन हैं और वहाँ की जो मुद्रा है वो है यूरो और वहाँ की राजधानी जो है वो है पेरिस। ये रहा कल का सवाल जिसका आपको आंसर देना था। यह 82वें स्थान पर है, 82 नंबर है इंडिया का। ये रहा आज का सवाल जिसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। विश्व अंडा दिवस कब मनाया गया है? तो उसका आप आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा लें जिससे आपको डेली अपडेट मिलते रहें। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।